अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ दानिश अफरीदी और आप लोग देख रहे हैं दानिश स्टूडियो। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं यूट्यूब पर वीडियो फ़ोटो एडिटिंग की अपलोड करता रहता हूँ। आप लोगों को मैं न्यू न्यू पिक्चर जो है पेश करता हूँ और ज़बरदस्त तरीके से हम उसे एडिट करते हैं और आप लोगों को भी सिखाते हैं। अगर कोई मेरे चैनल पर नया है तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे और लाइक करे, और मेरा पेज फेसबुक का दानिश स्टूडियो उसको भी लाइक करें और दूसरे के साथ शेयर करें ग्रुपों में। हम आपके टाइम ज़ाया नहीं करते और हम चाहते हैं वीडियो के जानिब। लेकिन एक बात आप लोग याद रखें कि बैकग्राउंड जो भी है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, फिर आप लोग देख सकते हो और लगा सकते हो, बना सकते हो। अगर कोई गलती हो तो आप मुझे बता सकते हो। चलो हम स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक और जाते हैं वीडियो एडिटिंग के लिए। चलो। वेलकम टू माय मोबाइल स्क्रीन। तो गाइस चलो, आप सबसे पहले अपनी फ़ोटो को ऐड करेंगे और इसे अरेंज करेंगे। मैंने पहले से अरेंज किया है, ठीक है। आपको आपको सिंपली इसी तरीके से पिक्चर करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बैक जाते हैं। बैक जाने के बाद आपको सबसे पहले अपने बैकग्राउंड को ऐड करना है, ठीक है। तो हमारा बैकग्राउंड ये रहा। तो बैकग्राउंड ऐड करने के बाद आपको अपनी फ़ोटो ऐड करना है। ये रहा हमारा फ़ोटो। तो ऐड करने के बाद आपको सिंपली इसको थोड़ा से थोड़ा बड़ा करना है, ठीक है। तरीके से लगाना है। लगाने के बाद आपको क्या करना है, फिर ऐड फोटो में जाना है। ऐड फोटो में जाने के बाद आपको वो बोतल वाला पेन भी लेना है, ठीक है। ये रहा बोतल वाला पेन भी, ठीक। ऐड करना। ऐड करने के बाद आपको इसको अपनी उंगली से सीधा लगाना है, ठीक है। इसी तरीके से, ठीक है, इसी तरीके से लगाना है। थोड़ा बड़ा है, थोड़ा छोटा करूँगा, ठीक है। इसी तरीके से लगाने के बाद आपको दोबारा अपनी ऐड फोटो में जाना है। ऐड फोटो में जाने के बाद आपको दोनों वाले पेन भी लेना है, ये और ये, ठीक है। तो दोनों को ऐड करते हैं, पहले इसको ब्लेंड करते हैं ऑन स्क्रीन, ठीक है। तो इसको फुल स्क्रीन में लाना है, ठीक है। और इसको ब्लेंड करते हैं, पहले ऑन स्क्रीन पे लाना है और इसी तरीके से लगाना है, ठीक है। इसको इसी तरीके से लगाना है कि आपके जो दोनों से तोड़ देते, ठीक है। तो यहाँ से डन कर देते हैं, ठीक है। डन करने के बाद आपको क्या है, सिंपली इस फोटो को सेव करना है अपने मोबाइल में। तो यहाँ से हमने सेव किया। सेव करने के बाद आपको जाना है अपनी लेटरूम में। लेटरूम में जाने के बाद आपको सिंपली अपने फ़ोटो को ऐड करना है। हमारा फ़ोटो तो हमने ऐड किया। ऐड करने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको सिंपली शेडो को कम करना है, ठीक है। शेडो को कम करने के बाद आपको ब्लैक को थोड़ा ज़्यादा करना है और वाइट को कम, ठीक है। दूसरे वाले टूल पे जाने के बाद आपको क्या करना है, सैचुरेशन इसमें थोड़ा कम करना है,
ताकि हमारा फ़ोटो जो है ना उससे मैच हो जाए। ठीक है, हमने सैचुरेशन कम किया तो मिक्स पे जाते हैं। मिक्स पे जाने के बाद आपको दोबारा सैचुरेशन कम करना है। ठीक है, सैचुरेशन कम करने के बाद आपको क्या करना है, ब्लू में जाना है और ब्लू का भी सैचुरेशन कम करना है। डन करना है या ना से। तो दूसरी ओर क्लियरिटी बढ़ाना है थोड़ा सा। ठीक है, और दूसरे टूल में जाने के बाद आपको शार्पनेस बढ़ाना है और नोजिंग को भी बढ़ाना है। ठीक है, शार्पनेस थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया इसलिए आपको भी थोड़ा कम करना होगा, तकरीबन 22। ठीक है, तो यहाँ से हम डन कर देते हैं। डन के बाद आपको सेव करना है फ़ोटो अपने फ़ोन में। ठीक है, तो यहाँ से तो गैस ये हमारा फ़ोटो। तो गैस आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, तो आप इसे देखकर बहुत हैरान होगी कि ये कैसे है, और लोग भी हैरान हो जाएगी कि ये कैसे हो गया। ठीक है।